हेलो एंड वेलकम गाइज। सो गाइज आज ज्योति फाइनल टेक ऑफ लेने के लिए तैयार हो चुकी है। एकदम बढ़िया लग रही है, बिल्कुल मेकअप किया ऐसे इस भाई ने। सुना भाई, वो जरा शावर करो। ज्योति क्या बोल रही है? ज्योति फाइनली टेक ऑफ के लिए रेडी। कैसा फील हो रहा है भाई? विक्ट्री! अपना घोड़ा गाइज, ये रहा अपना घोड़ा 390। ये रही अपनी स्प्लेंडर। अभी हम इसका भी दिखाएंगे क्योंकि मैं भी गिर गया ना उस दिन बर्फ में, तो देख सकते हो बम्पर टूट चुका है।